मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम यू ऑल। जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो जो पढ़ी थी उसमें हमने चैप्टर नंबर 2 कर लिया था। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 3, जिसका आज हम कौन सा साउंड पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे वोवेल का थर्ड साउंड, यानी कौन सा वोवेल? आई के बारे में। तो हम स्टार्ट करें। चलिए, आपको दिया हुआ है साउंड ऑफ वोवेल आई। ठीक है, तो आई वोवेल का साउंड क्या होता है? जो आई होता है वो किसका साउंड देता है? हमको ई का साउंड देता है। यानी कि हमको जब ई से रिलेटेड कोई वर्ड पढ़ना होता है तो उसमें कहीं ना कहीं आई होता है। किस तरह से? जैसे कि आपको दिया हुआ है यहाँ पे ZIP जीप, तो जीप में क्या आ रहा है? आई आ रहा है। उसी तरह से RING रिंग, तो रिंग में भी आई आ रहा है और काय का साउंड दे रहा है? छोटी ई का। इसी तरह से SHIP सीप, और किस तरह की आई का साउंड दे रहा है? ये किस तरह की का? छोटी ई का। इसी तरह से LIPS लिप्स, लिप्स भी किस तरह का साउंड दे रहा है? छोटी ई का। यानी छोटी ई का साउंड देने के लिए हम आई का यूज़ कर सकते हैं। तो अब आप करो फिर यूज़, है ना? काई का यूज़ करना है? आई का यूज़। काई के लिए? छोटी ई के लिए। क्या दिया हुआ आपको यहाँ पे? सबसे PIG पी ग। कौन सी ई लगानी है? ये मैंने ई सही लगाई है क्या? नहीं। कौन सी ई का साउंड दे रहा है? ये छोटी ई का। तो क्या आ जाएगा? पी ग, है ना? फिर देखा BIN, क्या हो जाएगा? बीन। फिर दिया हुआ है VIN वीन, है ना? उसके बाद दे रखा है HIT हीट। ठीक है, उसके बाद दे रखा है SIT सीट। उसके बाद BIT बीट। उसके बाद INK इंक, इंक। दे रखा है सीप, SIP सीप। उसके बाद KID कीड। ठीक है, तो इस तरह से आई ने किस तरह से छोटी ई का साउंड दिया हमने देख लिया, और उसके हिसाब से हमको जो दिए हुए थे वर्ड्स वो सॉल्व कर लिए। अब जो दिया हुआ है हमको, वो दिया हुआ है आई का एक और साउंड। जो आई है वो हमको आई जब बोलना होता है तब भी हम आई का यूज़ करते हैं। किस तरह से? जैसे आ इस, तो आ इस में भी क्या आएगा? आई आया है। का इट, तो इट के लिए भी, काइट के लिए भी आई आया है। उसी तरह से चाइल्ड, तो आई के लिए क्या यूज़ हो रहा है? यहाँ पे भी आई यूज़ हो रहा है। और टाइगर, यानी आई को बोलने के लिए क्या यूज़ हो रहा है? आई ही यूज़ हो रहा है। ठीक है, तो इसी तरह से इन वर्ड्स को भी पढ़ के हमको लिखना है ना? लिखे हम। पहला दे रखा है LIME लाइम, तो ये किस तरह से हो जाएगा? लाइम, है ना? फिर दे रखा है बाइट, बाइट ईट। फिर दे रखा है पाइप, PIP पाइप। फिर दे रखा है माइस, तो माइस। फिर दे रखा है, क्या दिया हुआ है? नाइट, तो नाइट। फिर दे रखा है टाइम, तो टाइम। फिर क्या दे रखा है? नाइस, तो नाइस। फिर क्या दे रखा है? NINE नाइन, नाइन। फिर क्या दिया हुआ है? लाइफ, तो LIF लाइफ। तो इस तरह से आई का साउंड देने के लिए हमने किसका यूज़ किया? आई का यूज़ किया। ये भी आ गया आपको समझ में? आगे चले। आगे अब हमको जो दिए हुए हैं वो दिए हुए हैं कंपैरिजन, यानी जो हमने चैप्टर में पढ़ा उसके बेसिस पे हमको कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, तो सॉल्व कर रहे हैं हम। क्या बोला है क्वेश्चन में? शब्दों को उनकी एक समान स्वर ध्वनि के मिलाइए। एक समान स्वर ध्वनि यानी जो हार्मोनियम्स होते हैं उनसे मिलाना है, यानी सेम साउंड जो होंगे, यानी सिनोनिम जो होंगे उनसे इन वर्ड्स को मिलाना है। सबसे पहले दे रखा है CAP केप, तो केप से मिलता जुलता साउंड किसका दिख रहा है? LAP लेप का। उसके बाद दे रखा है BIT बाइट, तो बाइट का मिलता जुलता साउंड कौन दिख रहा है? KIT काइट। उसके बाद दे रखा है HALL हॉल,
तो होल से मिलता जुलता शब्द दिख रहा है आपको? हाँ, BALL बॉल। उसके बाद दे रखा है BEE, बी से मिलता जुलता शब्द TREE। फिर दे रखा है ICE आइस, और आइस से मिलता जुलता शब्द MICE माइस। फिर दे रखा है नेट, NET नेट से मिलता हुआ शब्द JET जेट। तो इस तरह से एक समान स्वर वाले और ध्वनि वाले हमने मिला दिए। ठीक है, अब जो हमको नेक्स्ट दिया हुआ है वो बोला हुआ है लुक एंड कंप्लीट द वर्ड्स, यानी ये जो पिक्चर्स दिए हुए हैं उसके बेसिस पे हमको वर्ड्स को कंप्लीट करना है। सबसे पहला दे रखा है क्या है ये? बेट। बेट की स्पेलिंग क्या आती है? BAT बेट। फिर दे रखा है ये क्या दे रखी है? जिप। तो जिप की स्पेलिंग क्या आती है? ZIP जिप। फिर ये क्या दे रखी है? की। तो क्या हो जाएगा? KIEY की। फिर ये क्या है? काइट। तो क्या हो जाएगा? KITE काइट, है ना। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। अब हमको बोला है बे में शब्दों को छाट कर लिखिए, यानी क्या है? साउंड वाले वर्ड दिए हुए हमको डिफरेंट डिफरेंट, और हमको देखना है कि इसमें कौन सा वर्ड सबसे डिफरेंट है ना। पहला देखा है जैसे लेग, पेट, के और बेल, है ना। तो इसमें क्या था? लेग, पेट और बेल में तो ए का साउंड आ रहा है, जबकि ये की है ना, तो इसमें तो ई का साउंड आ रहा है। इसी तरह से नेक्स्ट जो दे रखा है रेट, कार, वैन और बैग, तो इसमें कौन अलग है? कौन हो जाएगा? कार, क्योंकि और सब में क्या आ रहा है? ए का साउंड आ रहा है, जबकि कार में आ का साउंड आ रहा है। उसके बाद दे रखा है टीन, आइस, बीन, पिग, कौन सा अलग हो गया? टीन में ई, आइस में भी ई, बीन में भी ई और पिग में भी ई। अब बताओ कौन सा अलग हुआ? कौन सा अलग होगा? आइस। हाँ, क्योंकि इसमें काय का साउंड आ रहा है? आई का। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर 3 भी हुआ कंप्लीट। अब हमको पढ़ना है चैप्टर नंबर 4, और वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, थैंक यू।